Hi guys, this is continuation of unit 4 chapter 15. This is part 2. Before this we have already discussed interest rate swaps and interest rate cap. Now we are starting with interest rate floor. Interest rate floor is from the perspective of lenders. मतलब अगर कोई एक लेंडर है, उसने अपना लोन पे ऑफ किया है, लोन दिया है किसी को, और बट वो अपना एक सिक्योरिटी चाहता है कि उसको ज़्यादा लॉस ना हो, तो वो एक स्ट्राइक रेट डिसाइड कर लेता है बैंक के साथ कि अगर 10% से कम गया इंटरेस्ट रेट, सपोज 8% गया, तो फिर बैंक उसको कॉम्पेंसेट करेगा. ओके, सो सिमिलरली जैसे हमने कैप डिस्कस किया था, ये सेम कॉन्सेप्ट है, बट इसमें हम फ्लोर यूज़ कर रहे हैं लेंडर को सेव करने के लिए इंटरेस्ट रेट फ्लक्चुएशन से. So we are saying an interest rate floor is a series of European put options or floor lets on a specified reference rate, usually जो भी हमारा LIBOR होता है, that is the flexible exchange rate, floating rate. So interest rate floors are utilized in derivative contracts and loan agreements. Interest rate floors are used in adjustable rate mortgage market and an OTC interest rate derivative or specifically a contract on an interest rate whereby the seller, matlab the writer, pays the buyer, that is the lender of the loan, at periodic payment dates the negative difference between the market interest rate. Negative difference matlab ye 10% agar strike rate hai aur market mein hamara 8% chala gaya, to ye jo -2% hai ye writer matlab seller pay karega buyer ko, matlab lender ko, on a periodic payment date the reference interest and the agreed strike price, that is the floor. ठीक है, the floor in other words is the minimum interest rate that may be affected on or affixed to a contract. For example, a lender may buy an interest rate floor stipulating that the interest rate should not go below 4%, even if market rates necessitate लोअर लेवल्स. मतलब वो ये कह रहा है कि मेरा जो इंटरेस्ट रेट जिसे मैंने लोन दिया है वो 4% से कम नहीं होना चाहिए, चाहे मार्केट रेट चला जाए उससे कम. सो दिस वे एन इंटरेस्ट रेट फ्लोर रिड्यूसेस द रिस्क टू लेंडर्स रिसीविंग द इंटरेस्ट पेमेंट एंड गारंटीज कि उनको एक मिनिमम रेट ऑफ रिटर्न तो मिलेगा उनके लोन अमाउंट पे जो उन्होंने लेंड किया है. सो इंटरेस्ट रेट फ्लोर कॉन्ट्रैक्ट्स आर वन ऑफ द थ्री कॉमन इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट. जो ये तीन डेरिवेटिव्स हमने डिस्कस किए उसमें से ये एक है. एंड द इंटरेस्ट रेट फ्लोर कॉन्ट्रैक्ट्स एंड इंटरेस्ट रेट कैप कॉन्ट्रैक्ट्स आर डेरिवेटिव प्रोडक्ट्स टिपिकली बॉट ऑन मार्केट एक्सचेंजेस सिमिलरली टू पुट एंड कॉल ऑप्शंस. पुट एंड कॉल ऑप्शंस जो हमने यूनिट 5 चैप्टर 11 में डिस्कस किए थे, ये उसी तरीके के हैं. फ्लोर हमारे बोरो फ्लोर लेंडर्स के लिए है एंड जो कैप है वो बोरोवर्स के लिए है. सो एग्जाम्पल, नाउ सपोज दैट द बायर ऑफ अ फ्लोर रिसीव्स मनी. इफ ऑन द मेच्योरिटी ऑफ एनी ऑफ द फ्लोर लेट्स द रेफरेंस रेट इज बिलो द अग्रीड स्ट्राइक प्राइस. सो रेफरेंस रेट मतलब जो रेट उस टाइम प्रिवेल कर रहा है, सपोज वो 10% है और जो स्ट्राइक प्राइस हमने बोला था वो 10% बोला था. Reference rate 8%, strike price 10%. So as a hypothetical example, assume that a lender is securing a floating rate loan and is looking for protection against lost income that would arise if the interest rate were to decline. Suppose the lender buys an interest rate floor contract with an interest rate floor of 8%. तो ये जो strike rate है, जो interest rate floor है, वो उसने 8% पे set कर लिया. इससे अगर कम गया तो bank compensate करेगा lender को, bank pay करेगा lender को. So the floating rate on 1 million is negotiated loan then actually falls to 7%. मतलब जो ये reference rate है ये 7% पे decline कर गया. तो जो ये difference आएगा, जो strike rate हमने decide किया था कि इससे नीचे नहीं जाना चाहिए bank के साथ, उससे कम चला गया. So the interest rate floor derivative contract purchased by the lender results in a payout of $10,000 by the bank to the lender. I hope this example should be clear. Now next is interest rate collar. This is third type of derivative. An interest rate collar is an option used to hedge exposure to interest rate moves. See, ये जो हम सारी चीज़ें अभी पढ़ रहे हैं ना, ये interest rate hedging के भी काम आते हैं कि interest rate fluctuations से कैसे अपने आप को बचाना है investors को, banks को. So they use all these options: interest rate cap, interest rate swaps, interest rate floors, interest rate collars. तो अगर कोई short note आ भी जाए कि on techniques of hedging interest rate movements, so you can write any of these techniques. So it protects, interest rate collar protects a borrower against rising rates and establishes a floor on declining rates through the purchase of an interest rate cap and the simultaneous sale of an interest rate floor. ये इसलिए किया जाता है ताकि ultimately zero cost collar हो.
So suppose that there is a borrower who enters into a zero cost collar, establishes the maximum interest rate payable, a cap strike rate वो decide कर लेता है at the cost of agreeing to pay a known minimum rate. So between these two levels the cost of finance will fluctuate, मतलब वो flexible exchange rate रहेगा, cap strike rate और floor strike rate. अगर cap से ज़्यादा चला जाता है हमारा जो reference rate है, जो flexible rate है, तो bank pay करेगा to this person, और अगर floor से कम चला जाता है तो फिर ये person bank को pay करेगा. Suppose हम बोल रहे हैं कि हमारा जो strike rate है cap वाला वो 10% है cap वाला, और 8% हमने बोला है फ्लोर स्ट्राइक रेट है. तो अगर ये 10-12 चला गया तो ये जो डिफरेंस है ये बैंक पे करेगा. पर अगर ये 8 से कम चला गया, सपोज 6 चला गया, तो फिर बैंक रिसीव करेगा. ठीक है. सो ये जो एक बोरोवर है ये दो चीज़ें कर रहा है, इट इज़ बाइंग दिस एंड इट इज़ साइमल्टेनियसली सेलिंग इंटरेस्ट रेट फ्लोर. क्यों कर रहा है वो ऐसा? ताकि उसको एक्चुअली जो हम रियल टर्म्स में देखें तो वो जीरो कॉस्ट कॉलर हो. सो आई होप दिस कंसेप्ट शुड बी क्लियर. नाउ विल सी एन एग्जाम्पल ऑफ दिस. यहाँ पे आप देखिए इस एग्जाम्पल में प्रीमियम पेएबल इज एक्चुअली जीरो पाउंड्स, क्योंकि वो अगर बाय कर रहा है कैप वाला हेजिंग टेक्निक तो वो सेल कर रहा है फ्लोर हेजिंग टेक्निक. सो नाउ देयर आर थ्री केसेस. फर्स्ट, इफ फ्लोटिंग रेट इज़ बिलो कैप स्ट्राइक रेट एंड अबव, मतलब अभी जो हमने एग्जांपल डिस्कस किया उस केस के अकॉर्डिंग, अगर हम बोल रहे हैं ये हमारा कैप स्ट्राइक रेट है, सपोज मैं सी लिख रही हूँ, और ये हमारा फ्लोर स्ट्राइक रेट है. ठीक है. और हम बोल रहे हैं फ्लोटिंग रेट इज़ बिलो कैप रेट एंड अबव फ्लोर रेट, तो ये कहीं 9% पे लाई कर रहा है, तो बोरोवर सिंपली इस 9% को पे कर देगा. कोई बैंक के और बोरोवर के बीच में ट्रांजैक्शन नहीं होएगा. सेकंड केस हम बोल रहे हैं फ्लोटिंग रेट इज़ अबव कैप स्ट्राइक रेट, 12% चला गया, तो जो बोरोवर है वो ये 10% पे करेगा अपने लोन पे, पर जो रिमेनिंग 2% है वो बैंक पे करेगा. सो बोरोवर पेज कैप स्ट्राइक रेट ऑन डेट, द बैंक कॉम्पेंसेट्स द बोरोवर फॉर द डिफरेंस बिटवीन द फ्लोटिंग रेट एंड द स्ट्राइक रेट. थर्ड सिनेरियो हम बोल रहे हैं फ्लोटिंग रेट इज़ बिलो फ्लोर स्ट्राइक रेट, दैट इज 6%. सो इन दिस सिचुएशन बोरोवर विल पे फ्लोर स्ट्राइक रेट ऑन द डेट एंड बोरोवर विल कॉम्पेंसेट द बैंक फॉर डिफरेंस बिटवीन द स्ट्राइक रेट एंड द फ्लोटिंग रेट. तो बोरोवर ही पे करेगा इस 8% को, इसके अलावा ये 2% भी बोरोवर ही पे करेगा. तो एक्चुअली क्या हो रहा है, जो 2% बोरोवर पे कर रहा है इसके बाद 8% भी कर रहा है प्लस 2% भी कर रहा है, तो टोटल वो कितना पेमेंट कर रहा है, 10% कर रहा है. और उसने वही कहा था कि मेरा जो कैप है वो 10% पे ही लगना चाहिए. तो इन अ वे बोरोवर ने अपना फिक्स कर लिया कि वो मैक्सिमम कितना पे करेगा अंडर एनी टाइप ऑफ सिनेरियो. ओके, आई होप दिस कॉलर सिचुएशन इज ऑल्सो क्लियर. यहाँ पे आपको वही सिनेरियो दिया हुआ है कि अगर हमारा फर्स्ट केस सिनेरियो कि हमारा फ्लोटिंग रेट है वो कैप से कम हो जाता है तो क्या होएगा, जैसे हमने लास्ट डायग्राम डिस्कस किया था ये सेम डायग्राम है. सो दीज केसेज आर गिवन अकॉर्डिंग टू दीज कंडीशंस. Advantages: the borrower benefits from a pre-agreed maximum rate of interest. The borrower has the flexibility to benefit from low floating rates down to the minimum floor level. And unlike a cap, a collar can be structured such that there is no upfront premium cost. यहाँ पे हमने देखा ना कि हमारा premium cost zero है क्योंकि वो borrower परचेज भी कर रहा है कैप स्ट्राइक रेट वाला अग्रीमेंट और सेल भी कर रहा है फ्लोर वाला, तो प्रीमियम हमारा जीरो हो गया इस केस में उसके लिए. And disadvantages: on early termination, if the borrower has to buy back the floor, they may incur additional costs. However, they will be entitled to receive any residual value attributable to the cap. Second, if the floating rate fails to rise above the cap strike rate and or remains below the floor strike rate during the tenure of the collar, the borrower may feel they received no value at all. Okay. Next type is FX collar. An FX collar involves buying a cap and selling a floor on the same currencies with the same expiration date. So the two options set the upper and lower strike prices. It allows, तो मतलब ये एक तरीके से आपका स्पेशल टाइप हो गया जहाँ पे हमारा एक्सपायरेशन डेट भी सेम है और हम सेम करेंसीज के लिए ही फ्लोर रेट डिसाइड कर रहे हैं और कैप रेट डिसाइड कर रहे हैं. सो इट अलाउज द होल्डर टू मैनेज फॉरन एक्सचेंज रिस्क एंड मिनिमाइज द कॉस्ट ऑफ हेजिंग. Now suppose there is an example that a UK firm of exporters will be receiving 10 million
in a year's time. So they want to enter into a hedging contract to protect the conversion rate to buy a dollar or put sterling call option. Guys, ये जो FX caller है ना, ये हमने call option के अंदर discuss किया हुआ है unit 5 chapter 11 के अंदर, जो हमने third technique discuss की थी receivables और payables के लिए, जो हमने discuss किया था call option और put option, ये exactly same है. तो आप एक बार उसको देख लेना अगर वो नहीं देखा है, एंड देन जस्ट गिव इट अ रीडिंग. सो हाउएवर दे डू नॉट पुट वॉन्ट टू पे अ प्रीमियम, सो दे ऑफसेट दैट बाय सेलिंग अ डॉलर और स्टेलिंग पुट ऑप्शन विद एन इक्वल प्रीमियम, एंड द डॉलर पुट ऑप्शन लिमिट्स द रिस्क ऑफ डॉलर डेप्रिसिएशन, वाइल द डॉलर कॉल ऑप्शन रिस्ट्रिक्ट्स एनी बेनिफिट फ्रॉम द डॉलर एप्रिसिएशन. सो एग्जैक्टली उसको जितना अमाउंट उसका आने वाला है उतने ही अमाउंट अपना ट्रेडिंग करता है. सो यही वो दो चीज़ें उनको दी हुई हैं. सो इन दिस केस जो हमारा नेट प्रीमियम हो जाएगा, नेट प्रीमियम विल बी जीरो, बिकॉज एट वन केस ही इज़ पेइंग द सेम अमाउंट एंड इन द अदर केस ही इज रिसीविंग द सेम अमाउंट. ओके, नाउ इन दिस केस ऑल्सो देयर आर थ्री सिनेरियोज, 1, 2, 3. इफ एक्सचेंज रेट इज अबव 1300, सो होल्डर विल सेल USD 13,000. एंड सेकेंड, इफ एक्सचेंज रेट इज बिटवीन 13,000, this can be, this is actually 1.3000, not 13,000, and this is 1.1861. So there is no obligation for either party. Holder sells USD at market rate. And third, if exchange rate is below 1.1861, then holder sells the USD at 1.1861. As here you can see कि यहाँ पर हमने एक स्ट्राइक रेट डिसाइड किया है 1.30, यहाँ पर डिसाइड किया है 1.1861. तो सेम है जो इसके और इसके बीच में हमारा ट्रांजेक्शन होएगा, अगर इससे ऊपर जाता है, नीचे जाता है, बीच में रहता है, सो इट्स एग्जैक्टली द सेम ट्रांजेक्शन्स. ओके, नेक्स्ट इज फॉरवर्ड रेट अग्रीमेंट. We are going to discuss this in the next slide.